पिंक वाली मेरी शादी होगी तो आप लाखों का बिल काटना। 7.5 या 8 7.5 बोल कम होगा। Whose photo is that? नाना। नाना है? अरे बाप रे। Back to my channel. Welcome back to another video. For this video, we are making my Diwali outfit from scratch. मेरे हमेशा दिवाली पे बहुत अच्छे plans होते हैं, but इस बार I'm not very sure कि हम दिवाली पे क्या करने वाले, so I'm only thinking one outfit this time. कपड़ा तो हमको लगेगा कि कुछ ना कुछ तो हम करेंगे. We will not have a sad Diwali. We will have a happy Diwali. And I honestly don't know कि हम ये घर में रहेंगे दिवाली के time पे or we'll be moving to a new house that is also up in the air. But कपड़ा बनाना जरूरी है, कपड़े होना जरूरी है, पहनने के मौके हम ढूंढ ही लेंगे. Now this year for Diwali I was looking for inspiration online और मुझे ना कोई भी सेलिब्रिटी का आउटफिट करंटली इंस्पायरिंग नहीं लग रहा. हमने इतने डिजाइनर पेजेस, इतनी सारी वेबसाइट स्क्रोल की है लास्ट टू डेज में टू सी वॉट आई फील लाइक वेयरिंग, और मुझे कुछ भी ऐसा मजा नहीं आ रहा है रिक्रिएट करने के लिए. तो वॉट आई वॉज थिंकिंग दिस टाइम टू डू इज टू रेड माई मम्मीज वॉर्डरोब एंड गेट मम्मीज साड़ीज आउट. शी ऑलवेज कीप्स टेलिंग मी दैट शी हैज दिस ब्यूटीफुल साड़ीज दैट यू नो शी डजंट वेयर एनी मोर बिकॉज इतना वो बाहर जाते नहीं है एंड इतनी भारी साड़ीज तो शी डजंट इवन वेयर. सो टू मेक समथिंग आउट ऑफ them. So let's go to mummy's house, raid her wardrobe, see what her sari collection looks like. और उसमें से मैं अपने लिए क्या बना सकती हूँ, maybe like a सलवार सूट और अनारकली और you know design it differently, maybe mix and match two or maybe make one out of the other, like really a recycle rewear sort of approach. तो इसमें हमारा खर्चा भी कम होगा because वैसे भी दिवाली के plans fixed नहीं है, तो maybe just like lace or maybe a little bit of कपड़ा we'll have to buy, not a lot, but the designing portion will be really heavy in this to see what we wanna cut paste. I honestly don't know what my mom's sari कलेक्शन लुक्स लाइक राइट नाउ बिकॉज़ बहुत सालों से मम्मी ने कोई नई साड़ी नहीं खरीदी, तो बहुत पुराना कलेक्शन होगा उनका. बिफोर आई एंड द वीडियो यू ऑल नो आई हैव कम बैक विद दिस वेकेशन ग्लो वेकेशन टैन, और आप लोग आई नो वेकेशन वाले व्लॉग्स एक्सपेक्ट करते थे, ट्रैवल विद सारे एक्सपेक्ट करते थे, बट मैं सोची पहले हम दिवाली का आउटफिट बना लेते हैं उसके बाद हम छुट्टी पर चलेंगे. मैं तो जाके आई हूँ आप लोगों को लेके जाने के लिए, मुझे एक ही साथी में लेके जाना है, तो आप अपनी दिवाली की छुट्टियां मेरी छुट्टियों के साथ मना सकते हैं. स्किन भी बहुत ज्यादा ड्राई हो गई वो ओशन की पानी की वजह से, मुझे कुछ भी नया ट्राई करने का मन नहीं है अभी, तो I went back to my holy grail products. This is the Dermaco Salicylamide range. और जो मेरे दो main concern areas होते हैं मेरी skin के साथ, one is acne और फिर वो जो निशान छोड़ के जाते हैं वो, और दोनों ही चीज का ध्यान ये range perfectly कर देता है. Starting my morning with the Salicylamide anti acne face wash. इसमें 2% salicylic acid और 2% niacinamide है. Salicylic acid is an ingredient जो आपकी skin में ज्यादा deep action करता है और जितने भी clogged pores है वो सारे cleanse हो जाते हैं, तो आपको ब्लैक हेड्स, व्हाइट हेड्स या acne का issue नहीं होगा because आपकी skin हमेशा clean रहेगी. Instead of using it in the morning, I really like using it in the end of the day. मैं morning में actually face wash करती नहीं हूँ. Morning में I splash my face with water and directly apply the salicylamide serum. This has 2% salicylic acid or 5% niacinamide. So the niacinamide in this is a little stronger, which helps with your acne marks because we all know कि niacinamide is a great ingredient. मेरी skin tone को भी equalize करेगा अभी and it will help with acne marks if I get any acne. They are all products are fragrance free, vegan, cruelty free, perfect for sensitive skin type and perfect for a targeted approach. This is a very lightweight serum formulation. You just need about one pump of this, super clear in texture. और सुबह सुबह ही आपकी fresh, damp skin पे press it on your skin and definitely layer up with sunscreen. तो ये जो duo है वो acne prone skin type के लिए perfect है and especially उन लोगों के लिए जो ज्यादा busy रहते हैं, because this has got the power of two strong actives and it has got it in very mild concentration. तो अगर आप beginner हो तो भी आप ये use कर सकते हो because the concentration level of the actives is not high. But it's got the right ingredients in there. और ये range के बारे में मैंने पहले भी आपसे बात की है. This is one of my favorite ranges from the brand. Apart from salicylic acid and niacinamide, अकेले अकेले भी बहुत अच्छे हैं. साथ में डालते तो और भी बढ़िया हो जाते हैं. Honestly, इस price पे इतना अच्छा skin care मिलना बहुत मुश्किल होता है. And I'm so proud of Dermaco कि वो लोग ये चीज आपके लिए possible करते हैं. और साथ में आपको पता है कि if you use my discount code, you will always get a discount on the Dermaco's website. The Dermaco has empowered 10,000 plus students this year with their Young Scientist Initiative. Every time you shop from them, they link your order to help educate a child along with Bhumi. I love the social cause that they stand for and sare links aapke description box mein honge. You must get your hands on my favorites and I would like to thank Dermaco for partnering with me for today's video. Ab chalte hain mummy ke ghar pe aur unka sari wardrobe raid karte hain. 82 kilometers later. Unki jeevan bhar ki sarees laga di mummy ne. Mummy kaun si leni hai, kya karna hai? And ab kaun si sari give up karne ko ready ho? कौन सी साड़ी का क्या कन्यादान करोगी तुम? कन्यादान नहीं है भाई, अभी मैं उसको काट छाट के उसका अलग आउटफिट बनाऊं. सबरीना की शादी वाली साड़ी, कौन
कौन सी? पिंक वाली. चुप रे, तो लिबास की है. सी दिस. यही तुमको कब से देनी है ना. सी साक्षी, ओपन दिस एंड चेक. इट हैज अ डिफरेंट ब्लाउज एंड इट हैज अ डिफरेंट दिस आल्सो. काफी हेवी साड़ी. माय साड़ीज आर ऑल हेवी, इवन दिस इज वेरी नाइस, बट दिस विल मेक यू वेरी फैट. Where? Because it has its net, right? Azhar ko bulana chita hai. Given to some designer, good designer, okay? What designer? Azhar is so good. Now this is in fashion, na, like satin. Satin. Yeah. क्रेप है ना ये. अदरवाइज आई हैव द दैट बेंजर वाली साड़ी. ये रेड था ना, पिंक कैसे हो गया? पिंक ही था. ये तुमने कभी पहनी थी? ये एनिवर्सरी की है. ये पल्लो डिजाइनर है. ये मतलब ये ऊपर आता है और फिर ऐसा. ये ब्लाउज कर सकते हैं और वो तुम्हारा घगरा हो सकता है. और एक साड़ी तुम अच्छा डिजाइन. मैं बोल रही हूँ सबीना की शादी वाला दो. नहीं ना, मेरा मन दुख हो जाएगा. नहीं और शादी वाला दो. जॉन की शादी को कितने बरसे हो गए मम्मी, के बच्चों की शादी का टाइम आ गया है. ये भी सारी जॉन के बच्चों की शादी में. जॉन की शादी सारी नेट में बहुत मुश्किल. मुझे सैटिन वैटिन सब खरीदना पड़ेगा. जैसे बॉर्डर काम आएगा, साड़ी वेस्ट हो जाएगी. इसमें होप है, इसमें वी कैन डू समथिंग. देन आई गिव यू दिस साड़ी. द थिंग इज ना मम्मी, दिस इज लाइक गिविंग अप ऑल्सो लिटिल बिट, बट ओके ठीक है. बट वन टाइम यूज इज फाइन राइट. तुम लोग चाहते हो मैं आऊँ ना उधर ऑफिस. बोनस देने मम्मी ने मेरे को बोली इस बार आना. दिस इज सबरीना साड़ी. बेस्ट सबरीना की. नो डोंट टेक दैट, दैट इज अ वेरी एक्सपेंसिव साड़ी. अरे ये ऑलरेडी डिजाइनर साड़ी है, फ्रेंडशिप की है, इसको रहने दे. सबरीना की है. वो सिर्फ कहाँ पहनती है? तुम लोग पहनते नहीं हो कुछ भी. खाली जमा करके उनका कलेक्शन रखे है सब लोग ने अपना अपना. ये तो मेरे ही कपड़े. तो ये मेरा फर्स्ट आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच था जो वीडियो नहीं बना कभी, पर ये सारे मेरे आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच ही. ये सबरीना की शादी में मैंने पहनी थी. ये मेरा आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच था. गाउन पूरा कट वर्क करके बैकलेस नेट के साथ मैंने बनाया. मस्त है. अभी वो होएगा भी नहीं, दे दे किसी को. क्यों नहीं होएगा? मेरी कमर इनफेक्ट पतली हो गई है. ये देखो आराम से होगा. कलर नहीं फिर हुआ, ये ऑक्सीडाइज हो गई. गोल्ड था ये, अभी डल गोल्ड. ये दे दो ना किसी को, क्यों रखी है? वही तू ही तो बोली रखो, मैं कुछ करूंगी उससे. मैं तो वो पूछी भी दो के नहीं दो. कोई कोई चीजें रखनी चाहिए. या टच के लिए. यस दिस साड़ी इज योर्स ओनली साड़ी. ये मेरी फैशन शो की साड़ी. इतनी सस्ती में बनाई थी ना मैंने. सबसे चीप सैटिन, सबसे चीप लेस, लाल चटा के. सारा तू थोड़ा धो, मैं तेरे को निकाल के देती हूँ. सब उतर पुतर कर रही है और सब सामान बिगाड़ रही है. ये भी मेरा आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच पर धोती पैंट. ये बहुत अच्छा था आउटफिट. हाँ ये किसका है? ये मेरा फर्स्ट आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच. कौन सा? ये यस वन मिलियन क्रॉस किया था. हाँ हाँ ये व्हाइट वाला. ये वाला यूज करती हूँ मम्मी. ये सबसे तुम्हारी बेस्ट साड़ी है. कभी पर ऑक्सीडाइज हो गया है, सब काम खराब हो जाता है. ये नहीं हुआ, ये मैंने. ये काम कभी खराब नहीं हुआ था. और ये भी साटन का ही पैटर्न है ना. ये पुरानी है, ये मैं छोटी बच्ची थी तभी. वो साड़ी ढूंढ रही हूँ बेंजर की, वो मैंने फर्स्ट डिजाइनर साड़ी बनाई थी. कलर विल रियली पॉप आई थिंक, है ना? वेरी प्रिटी साड़ी. इससे बनेगा क्या? बनाना है. मैं सोची थी क्रॉप टॉप एंड स्कर्ट विद अ जैकेट. सो इसमें कॉन्ट्रास्ट में जो जैकेट लेना अपन मटेरियल खरीद सकते हैं. इसकी प्लाजो भी मस्त बनी. कोई प्लाजो और क्रॉप टॉप सोची थी. और ये साटन, ये डायो के मिलेगा क्रॉप टॉप. ये मैंने कॉलेज की फर्स्ट साड़ी डे पे पहनी थी मम्मी. दिस इज प्योर क्रेप एंड दिस इज वेरी प्रिटी कलर. कॉम्प्लीमेंट्स यू वर लॉट. इट विल हर्ट माय हार्ट टू कट. Exactly. वेरी ब्यूटीफुल साड़ी. ये साड़ी मैं पहनूंगी एज अ साड़ी, है ना? मैंने पहनी हूँ मम्मी ने भी दो तीन बार पहनी. दिस इज प्योर क्रेप. आई फील इट्स अ एवरग्रीन डिजाइन होती है ना पैटर्न. लाइक कोई भी जनरेशन है कैसे. दिस इज व्हाट यू पास डाउन टू जनरेशन. अरे यू कैन यूज दिस साड़ी भी. आई विल गिव यू अ वेरी गुड. दिस साड़ी वी आर कीपिंग एज साड़ी. दिस इज माय टॉप कंटेंडर सो फार बिकॉज वाइन कलर विल लुक गुड विद माय टैन. सी दिस यू कैन वेयर. This has all the this one I was telling you. सबरीना की शादी के लिए इनिशियली तुमने ये खरीदी थी ना. हाँ. ये खरीदी और ये पहनी नहीं, ऐसा कुछ तो नहीं तुमने वो चटाई को. She bought this very expensive साड़ी for सबरीना's wedding and the color was so bad that हम लोग सब मम्मी को पिंक था. अनवर को पसंद आया. I paid 40,000. It was so bad, the color. Like, nahi mummy. Then she wore that orange. I was telling you this. This is ombre and
ये साड़ी मम्मी की एवरग्रीन है, लारिसा मार डालेगी मेरे को। लारिसा ने उसकी फर्स्ट साड़ी डे पे ये पहनी। दिस इज ऑल्सो विथ वर्क, दिस इज ऑल्सो प्योर, दिस इज ऑल्सो वेरी रिच साड़ी एंड इट विल लुक वेरी नाइस। इट्स अ डिजाइनर साड़ी। ओपन द साड़ी एंड सी, दिस वाज बिफोर यू वर बॉर्न। थैंक यू, देन आई डोंट वांट बिफोर यू आई वाज बॉर्न। इस साड़ी में भी अगर काम करना बहुत, ये एक्चुअली किसी और की शादी में कि मैंने भी पहनी हो ना कहीं तो, इसकी सबरीना की शादी में मैंने पहनी, मेरी साड़ी है। नहीं वो अलग है, वो 100% तेरी है बेटा साड़ी। दिस इज द मिड सेक्शन, दिस इज द मिड सेक्शन, इट स्टार्ट्स फ्रॉम योर ड्रेपिंग एंड देन दैट इज द पल्लू, लाइक इट्स अ डिजाइनर साड़ी। सो योर शुड डिजाइन लाइक व्हाट योर प्लान टू डू इट, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट। हाँ, ये डिफिकल्ट हो जाएगा बिकॉज उनका ऊपर और नीचे कुछ नहीं आएगा। क्या क्या बनाओगे, नेट है तो कपड़ा भी डालना पड़ेगा आपको। आई फील लाइक इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल साड़ी टू डिस्ट्रॉय, इसमें कुछ इमोशनल अटैचमेंट भी नहीं है अपने को ये साड़ी। दिस इज अ गुड ऑप्शन, आई विल मेक अ क्रॉप टॉप बाय बाइंग अ सैटिन अलग से, ये कलर का डाई करवा के, और इसका या तो स्कर्ट या तो पैंट्स। या और फिर जैकेट के लिए वी टेक कॉन्ट्रास्ट में लाइक अ शैम्पेन कलर, बिकॉज दिस इज लाइक अ वाइट गोल्ड, इट्स नॉट गोल्ड चटाक वाला। वी कैन मेक अ सलवार कमीज ऑल्सो, सलवार कमीज वगैरह मतलब। और वी पुट दिस पोर्शन ऑन टॉप, नीचे प्लेन। या है ना, या दैट विल, बिकॉज दिस विल लुक रियली स्मार्ट। इफ आई पुट दिस ना एंड देन वी पुट ये वाला पोर्शन है ना, ये वाला स्लीव्स पे एंड टेक लाइक अ वाइड स्लीव, ये कैसी स्लीव्स है ना, बेल स्लीव्स कपड़ा क्या है ना साक्षी, दिस इज लाइक अ नाइस, इट विल गिव अ गुड बॉडी शेप, इट्स नॉट लाइक अ फ्लैट कपड़ा। आई थिंक दिस इज नाइस ऑन द ब्लाउज एंड फिर वो वाले जो टॉप्स होते हैं ना जिसमें अपन एकदम एज पे एकदम ब्रॉड गला होता है, अपन हमेशा वी करते हैं, स्क्वायर नेक रखते हैं इसका एंड एकदम ब्रॉड रखते हैं, मतलब इधर से स्लीव आवे और फिर लेट इट गो फुल, ही मेसेस अप द नेक, ही मेसेस द नेक ऑलवेज, वो हमेशा ऐसी काटता है मेरा गला। मैं उसको कितनी बार बोलती हूँ ऐसा नहीं ऐसा ऐसा। वी इधर टेक स्लीव्स, आई विल आस्क अज़हर ऑफ दिस, मेक इट बेल स्लीव्स और स्नगली। नाउ बेल स्लीव्स इज नॉट इन फैशन, नीचे क्या करेंगे इसमें, आई फील टेक दिस वन, दिस वन ना, या आई थिंक वी शुड कीप इट सिंपल एंड क्लासी, लाइक कन्वर्ट दिस साड़ी इन अ क्रॉप टॉप एंड बेल स्लीव्स इस पे भी देते हैं और बेल स्लीव्स पैंट्स भी, बट पैंट्स के लिए we'll have to see it, Pinterest. This then the whole heavy portion we keep here and then she's kept it plain on the pants, so very simple, but I won't take sleeveless because I have a tan line here, so let me keep full sleeves. Satin ki pants banani hai taki wo fall aisa aaye. I'm seeing something like this, like these satin pants and then there's flare on the sleeves and flare on the pants, so the full top is out of this aur pants ke liye I will take aisa kapda satin dye karke, ye satin nahi hai na kya, ek crepe नहीं नहीं ये साटन ही है, 5 मीटर साड़ी है ना, पूरा मेरा नहीं बनेगा, मेरा तो सिर्फ पैंट्स 5 मीटर का बनता है, या तो इससे पैंट्स बनेगी या टॉप बनेगा क्योंकि मैं तो लंबी हूँ ना। पैंट्स ही बना दे फिर ना, पैंट्स का वो जो बॉटम है वर्क है वो नीचे ले ले, उल्टा और रिच लगेगा, अच्छा लगेगा बहुत। फिर टॉप के लिए, टॉप के लिए आपको ये वर्क वाला ऐसा वाला कपड़ा लेना पड़ेगा और फिर वैसे करवाना पड़ेगा ये पैंट्स में। हाँ तो वेस्ट नहीं होएगा ना साड़ी, तुमको पूरा अच्छा पैंट लगेगा। मेरे को ये टॉप पे अच्छा लगा था, वाटर सीक्वेंस और ये एम्ब्रॉयडरी का तुमको ये मिलेगा, ये वो वर्क नॉटेड वर्क का तुमको टॉप, हाँ कपड़ा मिलेगा, कपड़ा मिलेगा, ग्लांस में मिलेगा, प्लेन बेज में। नीचे धोती स्कर्ट बनानी है कि पैंट्स बनानी, पैंट्स क्योंकि उसमें उसका शो दिखेगा ना, नहीं तो उसका जो भी डिजाइन है वो दिखेगा नहीं, धोती में कट जाएगा पूरा, वो नहीं आएगा ऐसा। हाँ यस, वाइड पैंट्स, वाइड लाइक उन्हीं पैंट्स आई एम शोइंग, यस मोस्टली पीपल की पैंट्स प्लेन ना एंड टॉप भरा हुआ, या बट सो यू कैन मेक इट लाइक उल्टा, नो दिस इज लाइक स्ट्रेट स्ट्रेट स्ट्रेट, इट विल लुक गुड ऑन टॉल, और टॉल इफेक्ट आएगा और पूरा ये यूज होएगा ना। हाँ एक्चुअली यूज होएगा। सो वी हैव टू गो फैब्रिक शॉपिंग ओनली फॉर द ब्लाउज, आई हैव टू गिव दिस फॉर द पैंट्स का मेकिंग, बेल स्लीव्स पैंट्स, वी विल डू फुल स्लीव्स ओनली, यस बट आई नीड हिम टू कट द नेक प्रॉपरली, ही नीड्स टू गिव मी अ गुड नेक, या तो प्रॉपर कॉर्सेटेड चाहिए या तो स्क्वायर। डन, साड़ी हैज बीन डिसाइडेड, मेस देखो बाकी का। Thank you for unruffling everything. Thank you for giving me this band. You'll just wear it for one occasion and send it back over here. Your stuff is all lying over here so many years. I'm recycling your stuff. No, that's right. Please go ahead. A few hours later. ये जो कम काम है पीछे लोगे।
फनी नहीं लगेगा ऐसा नहीं, ये तो यहीं तक आएगा ना, छिप जाएगा ना। हम्म, और ये फ्रंट, तो ये फ्रंट और वो बैक पैंट का कलर में बनाऊंगा, ठीक है। थोड़ा स्मार्ट लुक चाहिए मेरे को, एकदम शरारा घाघरा टाइप नहीं जी, क्रॉप टॉप आएगा इसके साथ। हाँ, तो वही कलर में बनाऊंगा। ठीक है, फिर हम लोग ऑप्शन भी नहीं, या तो कली या तो चुन मार के, दो ही ऑप्शन है। कली या चून मार के, ठीक है। तो आपको जैसे दिखाया वैसी पैंट का, कली में बना, ठीक। मैं कल आऊंगी खरीदने फैब्रिक टॉप के लिए, तो वाटर सीक्वेंस का कपड़ा लेंगे, क्रॉप टॉप, बेल स्लीव। तुम क्या कहाँ से काटोगे बच्चा, वो नीचे की ओर है। नहीं, इतना कपड़ा मत वेस्ट करो, ये कौन से काम में मेरे आएगा, वो वेस्टेज ही है। पक्का? फिर बोलते हो कपड़ा कम पड़ता है, इतना वेस्टेज करते हो तुम। अच्छा लगेगा ना ये कलर, कलर, कलर अच्छा नहीं, मम्मी की साड़ी भी अच्छी है, बहुत पुरानी है। ये मिलेगा ना मेरे को कपड़ा, किधर से लूँ? लेस वेस नहीं चाहिए ना अपने को, क्रॉप टॉप भी मेरे को फुल स्लीव चाहिए। थैंक यू। और छोटा कर दे, वर्क वर्क लेके जाओ। हाँ, परेशान नहीं रहेगा, ठीक है। अभी देखो, इस बार मेरे को वी गला नहीं चाहिए, हर बार तुम वी में काटते हो। मेरे को स्क्वायर चाहिए, बट एकदम ब्रॉड चाहिए, मतलब एक पट्टा इधर ऐसा स्क्वायर, ठीक है। तो अच्छा, अभी वैसा फैशन चल रहा है, लो स्क्वायर समझो, तो 11 पे ही काटो, बट एकदम स्क्वायर आना चाहिए। और फिर फुल स्लीव्स देखिए, स्वेटी वाला बनाना नहीं अपना, स्लीव्स अपना तो स्लीव्स वाला बनेगा, स्लीव्स और बेल ऐसा, मतलब लंबा स्लीव्स बनेगा, बट दूर होगा तो गला ऐसा दिखेगा, स्क्वायर बैक स्क्वायर फ्रंट। पीछे अपन ऐसा लेवे नहीं, स्टोरी करो, अच्छा। हाँ ठीक है, और फ्लेयर पैंट्स, क्रॉप टॉप इतने जितना, एकदम साड़ी के ब्लाउज जैसा नहीं, नीचे जैसे नॉर्मली दे। गले में तुम हमेशा गड़बड़ करते हो, गला बराबर काटना, गला काटने में डर लगता है इंसान का, नहीं ना कपड़े का काटने में। The next day. ऐसा डेकोरेट किया है तिरुमाला की खुद की शादी हो रही है ऐसा लग रहा है। Look at that, वो दिवाली दे गो ऑल आउट। हम आए टॉप का कपड़ा खरीदने के लिए मेरे दिवाली आउटफिट का। इसका ब्लाउज इसे सफेद या This is matching अच्छे से, रील के लिए ले रही है, प्रॉपर मैचिंग। हाँ, कितना रुपया है बस? 2495। क्या भैया, इम्पोर्टेड है ना? क्यों इम्पोर्टेड है ये? ये तो हाथ का काम भी नहीं है, ये तो मशीन का है। मशीन का काम इसके लिए, कभी बोलते हो हाथ का काम महंगा है, कभी बोलते हो मशीन, इसमें बनेगा ये? क्यों दूसरा फैब्रिक देखो, इतना मस्त, ये अच्छा था। परसों चाहिए? हाँ परसों नहीं, सॉरी कल चाहिए। या तुम मेरे साथ माइंड गेम्स मत खेलो, इतनी तो सुंदर दिखेगा, सुंदर है बनाने में, बनाने में सुंदर दिखना चाहिए कि बनाना आसान होना चाहिए? जल्दी बन भी नहीं पाएगा, मैं बोला था ब्लाउज पे डिपेंड करेगा। सिल्वर नहीं सी, शैम्पेन गोल्ड है इसका, ये शैम्पेन गोल्ड पॉप है, ये वाला दिखाओ सेकंड वाला। तुम कैसा फैब्रिक बोल रहे हो, नेट नहीं बोल रहे हो? नेट की बात नहीं, ये ना रहा है बस, ये तो नहीं चलेगा, बहुत ज्यादा वो हो गया। ये टॉप देख रहे हो अनारकली का, कितना सुंदर है, पूरे पे छूना है। ये देखो ना आएगा क्यों नहीं, चलेगा। मैं कपड़ा ले लूंगी, मैं तो अपने काम करते ना, स्लीव्स और प्लेन सैटन, ये प्लेन सैटन मिलेगा, ये कलर का निकाल लेते हैं ना, निकलेगा पूरा थोड़ी जाएगा, पाँच मिनट। इट वोंट लुक टू डिसजॉइंटेड, वो नहीं जाएगा, सेम कलर नहीं, इसका ही कलर लो। मिसिंग सारीज 2 meter, वील टेक फॉर द स्लीव्स एंड गिव इट अ लॉट ऑफ दैट, हाउ आई वांट दिस जैस्मिन स्लीव्स एंड द बॉडी वी टेक दिस। नो नो नो, स्लीव्स के लिए बच रहा है ना, तो बीच का अपन प्लेन लेते हैं सैटिन, और स्लीव्स कलर का सैटिन नहीं मिल रहा है ना, तो वो तो डाई करना पड़ेगा। इसमें क्या बन सकता है कपड़ा? अच्छा ठीक है, तुम परसों दो तो क्या बन रहा है, जो बनवा रहा है तो वो स्लीव्स भी बने। ये स्लीव समझे ना तुम कैसे, वो मैं समझ गया, पूरा चुन मारा हुआ है यहाँ पे भी, यहाँ पे भी पना टू पना है, आगे पे यहाँ पे वो लगा है पूरा। इसका अच्छा लगे पूरा, इसका अच्छा नहीं लगेगा, आई थिंक ये स्लीव्स इसका अच्छा नहीं लगेगा। और इसमें थोड़ा हल्के में दिखाओ ना, जो इजी टू स्टिच है, क्योंकि इसमें देखो मेरे को ऐसा सिला, खाली ये ऊपर का देखो, ऐसी आस्तीन होनी चाहिए, तो वो ड्रामा इसमें बहुत ज्यादा दिख रहा है, शादी टाइप मुझे। लेट्स डू अ सिंपल वाटर सीक्वेंस। नहीं भैया, ये तो एकदम डांस शो मटीरियल है।
के लिए मैं ऑडिशन देने जा रहा हूं। दिस इज सच अ नाइस फैब्रिक। ये नहीं अच्छा है सर, ये क्या तुम बच्चे लोग, ये अच्छा ये बनेगा, ये सेम ही है ना, तो बन जाएगा फटाफट बनेगा। तो इसमें और उसमें क्या फर्क है? इसमें जो कौड़ियों भाव मोती लगे है ना, हाँ फ्री में जैसे मिला। दिस इज नाइस ना, दिस इज वेरी एलिगेंट। तो ये मैच होगा नीचे से? ये देखो ये मैचिंग भी कर रहा है, फुल फुल फ्लावर फ्लावर, ये परफेक्ट भी लग रहा है। इसको शेयर रखूंगी कि इसमें भी कपड़ा है? इसमें कपड़ा नहीं है। प्लीज शेयर एंड दिस ओपे स्क्वायर नेक। इधर भी मेरे को एकदम पट्टा मार के फिटिंग अच्छी चाहिए, ये जैसा ये वेस्टर्न टॉप है प्रिटी ना, बहुत अच्छा लग रहा है। क्योंकि अपना इसका काम जो है पूरा नीचे, दी सीक्वेंस ऑफ व्हाट इज कॉमन एंड दिस धागा इज ऑल्सो कॉमन, सी तो तुम टॉप बना पाओगे। हाँ ये सब स्लीव्स में, ये टिश्यू के एंड में मेरे को वापस ऐसा चाहिए। हाँ तो ये वापस इधर मारोगे, इधर मारोगे, इस पे मारोगे स्लीव्स, स्क्वायर नहीं पीछे डोर। लटकन वटकन का नहीं रखना, सिर्फ डोरी और खत्म। दिस इज न्यू कलेक्शन, इट लुक्स लाइक न्यू मीट्स ओल्ड काइंड ऑफ वाइब। एक मिनट रुको, पक्का है ना अपना? हाँ टॉप के जितना तो मैं पैंट इधर पहन सकूँ, ये एग्जैक्टली ऐसी लुक आ रही है। बट दिस क्यों ये नहीं करता है? अच्छा अस्तर अलग बाहर अलग, सेम लग रहा है ना, मेरे को लगा यही अंदर लोग यही अस्तर पे लोग। ये कौन सा कपड़ा? कितना रुपया मीटर? ये क्यों नहीं ले सकते अंदर? वो अस्तर में नहीं यूज होता है। आई गेस वो बनने के बाद ना उतना नहीं डिफरेंस आएगा जितना वो अभी आ रहा है। नहीं चुभेगा कपड़ा? ठीक है, दिस विल कम टुगेदर। ये कॉटन सैटिन है लाइनिंग के लिए, और ये तो अलग नेट का, और ये टिश्यू है, ये स्लीव्स के लिए। सो दिस इज गोइंग टू बी आवर मेन ब्लाउज, जो मेन काम वाला पोर्शन है, इसके अंदर लाइनिंग ये ताकि चुभे नहीं स्किन को, और फिर ये स्लीव्स पे आएगा अच्छे से पोफ देने के लिए। तीन अलग अलग कपड़े। कितना कितना मीटर ले रहे हो? ये 2 मीटर, ये 1 मीटर, और ये 1.5। कलर में इतना फर्क नहीं सर, सेम ही तो कलर है। सेम ही कलर है, ये कम्फर्टेबल होगा अंदर तो। This he's saying it's more sheer, and it will not give a good slip on the body. क्योंकि उसमें stitch भी दिखेगा, सब दिखेगा। sheer होगा तो सब दिखेगा। बहुत सुंदर सुंदर कपड़े guys, मैं आऊंगी शादी सीजन में, ये सब यूज करेंगे हम, शादी सब यूज करेंगे, सबका ऐसा कट पेस्ट बना रहे। बहुत सुंदर कपड़े। This is my favorite, dude. I really like this. Very pretty. मेरे को लगा nice untouched gown with this, no nothing work, simple gown बनाओ। कपड़ा ही इतना सुंदर है। I don't think मैंने एक भी इंडियन गाउन बनाई। ये वाले वीडियो में अपन सबीना की शादी वाला मैं गाउन देखी, तो मेरे को याद है कि आई हैड मेड अ गाउन देसी। बस भैया आप इधर ही लंबा चौड़ा बिल काट रहे हो और बोल रहे हो और क्या दूं? ये तो कम है। दिवाली में चौड़ा तो लाख के बाहर है, तो तुम भी लंबा चौड़ा। मेरी शादी होगी तो आप लाखों का बिल काटना। रियली नाइस यार, आई रियली लाइक द स्कर्ट ऑल्सो। ये अलग अलग कपड़ों के साथ खेल है, ये अलग है। यस ये वही कपड़ा जो अपन देख रहे थे, मैं उसको ऐसे ही बोल रही थी, शियर और ओपेक वो कपड़े के साथ। द थिंग इज ना, ये कपड़ा काटने में बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सब मोतियां निकलने लगती है, इसलिए वो बोल रहा था एक दिन में नहीं बनेगा। बहुत शादी वाइब्स है। इसमें लेस नहीं लगेगा, बेस्ट चाहिए कपड़ा। लेंथ तुझे ही दिख रही है मुझे? हाँ ये 17.5 इस पे। ठीक है हम अभी दिवाली के शूट से वापस है और मेरा दिवाली का आउटफिट भी आ गया 7 तारीख। सो दिस इज व्हाट द आउटफिट इज लुकिंग लाइक। लव लेट्स सी, ओह इट लुक्स नाइस।
हमने वी फास्ट करा लिया बिकॉज अजहर भी बहुत बिजी है सीजन टाइम पे, तो एकदम जैस्मिन जैसा मेरे को ब्लाउज चाहिए था वैसे ही दिख रहा है, रियली होप इट फिट्स वेल। ये जो मैंने ये वाला आउटफिट पहना था ना शालिनी के साथ कल्कि से फॉर द नवरात्रि शूट, इसके स्लीव्स इज द इंस्पो फॉर दिस स्लीव, सो आई वांटेड लाइक पूफ स्लीव्स। इनिशियली आई वाज गोना गो फॉर बेल स्लीव्स, बट आई एम रियलाइजिंग बेल स्लीव्स इज गॉन आउट ऑफ फैशन, इट्स नॉट इन फैशन एनी मोर। आई रियली लाइक हाउ दिस लुक्स, क्योंकि इसमें फिर स्टैंडअलोन ही इतना अच्छा लगता है कि आपको दुपट्टे की जरूरत नहीं है, दोनों ही आपके हाथ अच्छे दिखते हैं। नाउ लेट मी ट्राई एंड बी राइट बैक। टॉप इज लुकिंग सो नाइस, इट्स गिविंग मी फुल जैस्मिन वाइब्स, बहुत ही सुंदर कपड़ा, द चॉइस ऑफ द टिश्यू इज ऑल्सो फॉलिंग सो वेल, द स्ट्रक्चर ऑफ द टॉप इज यूनिक फॉर द फर्स्ट टाइम, अजहर ने कुछ अलग काटा, ब्रॉड स्क्वायर नेक, एकदम एज पे है, एकदम ब्रॉड है, आई थिंक और नीचे जा सकते थे हम, बट ठीक है, इट्स वेरी मॉडेस्ट एंड इट्स गॉट दिस डोरी डोरी एट द बैक जो साक्षी बांध रही है। पैंट में बहुत ज्यादा गड़बड़ी हुई है, वो अभी मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने रिंग लाइट लगाई गाइस, बिकॉज अगर आप देख सकते हैं ये वाली लाइट चली गई है, वी आर इन द मिडल ऑफ शिफ्टिंग ऑल्सो, नई दिवाली पे, सच्ची में मेरी दिवाली हो रही है, नई शुरुआत, फुल ब्लोन। He always keeps the dori so lamba. What is his obsession? जापान में भी और दिख सकता है ऐसे। डोरी डोरी दो ना पीठ पे, तो एकदम मस्त, एकदम वो जैस्मिन और वो ब्रिटिश वाले लोग होते ना, एकदम कॉर्सेटेड टॉप पहनते, वैसा वाला फील आया इसका, विद द वेरी वेरी पूफी स्लीव्स। और पैंट दूर से देखोगे तो वो परफेक्ट आई है, मम्मी की साड़ी की पैंट बहुत ही मस्त बनी है बेल स्लीव्स। बट द बिग प्रॉब्लम दैट ही इज डन ओवर हियर इज He's given this patch. I think he feels कि मुझे लंबाई कम पड़ेगी, which he's right, because अगर मुझे इतना घेरा नीचे चाहिए तो मेरी हाइट के हिसाब से, because हम है ही इतने लंबे, कि उसने ये पैच मारा है इधर, तो ये बहुत अजीब लग रहा है। Like you can understand the color difference over here. This is not a good look at all, because it's not a kurta. अगर मैं ये सलवार कमीज बना रही होती तो एक बार समझ में आता है, but because मैंने crop top और pants बनाया तो this is not giving the vibe. And पीछे तो भाई ये उसको पीछे तो something is इश्यू, द फिट इज सो गुड, माई बट लुक्स सो गुड इन दिस, बट ये देखो ये बराबर इधर से ही जा रहा है, ही सपोज टू टेक दिस काम ओवर हियर इनसाइड, लाइक दिस शुड नॉट कम ओवर हियर, तो आई नीड टू आस्क हिम व्हाट इज दिस एग्जैक्टली, व्हाई इज इट हियर, ये या तो अंदर जा सकता है और फिर पीछे भी इधर ये जो आ रहा है ये भी नहीं आना चाहिए इधर, ये अजीब लग रहा है। वरना फिट तो पैंट की एकदम सही आई है, जैसे जारा की पैंट होती है ना एकदम मस्त फिटिंग आई है, और ओवरऑल आउटफिट भी एकदम कूल लग रहा है। कोई बोलेगा ये मम्मी की पुरानी साड़ी में से काट के बना है, बट दिस इज लुकिंग अ लिटिल कट पेस्टी। साक्षी मेहता हमको सोल्यूशन बताएगी आज की अपनी साड़ी में, क्या हुआ इट्स टिल योर टो ओनली एंड वी हैव टेकन दिस हाई वेस्टेड, हाउ वी विल लुक, सो वी मेक इट स्लाइटली लो वेस्ट एंड टेल हिम टू क्रॉप लो वेस्ट यहाँ तक, विल नॉट बी कम्फर्टेबल इन दैट। ये तो वो ले पाएगा राइट, ये जो है ये अंदर ले पाएगा, ये अंदर ले पाएगा, तो बोल रही इसका सोल्यूशन, इसका सोल्यूशन आपकी साड़ी यहाँ तक आती है। आज भी मेरी शूट पे मैंने साड़ी पहना था, इट्स नॉट फन एंड गेम्स टू बी टॉल। अजहर फिटिंग परफेक्ट आई है, बट तुमने ये पेट पे क्या पैच मारे हो, और वो बम के पास भी एक काम का वो सिलाई उधर ही रह गया है, साड़ी का लेंथ थोड़ा कम बैठ रहा था इसकी वजह से थोड़ा जॉइंट आया, बट वो अच्छा नहीं दिख रहा है क्योंकि अपन लंबा कुर्ता थोड़े बनाए इसके साथ, लंबा कुर्ता बनाया होते तो समझते क्रॉप टॉप के साथ एकदम दिख क्या रहा है। हाँ लंबाई है, अपन ऊपर खींच सकते इसको, और ये पीछे का भी प्रॉब्लम है, पीछे का भी देखना पड़ेगा, बाकी फिटिंग परफेक्ट आई है। हाँ ठीक है आ रही हूँ मैं, ओके वील फिक्स दिस, लेट्स सी, वील ट्राई टू मेक इट शॉर्टर लाइक इधर, अब यहाँ तक लो एंकल के उधर। हाँ मैं वही सोच रही हूँ, वील कॉम्प्रोमाइज अ लिटिल ऑन द लेंथ। हाँ मेरा वही आइडिया था एक्चुअली, मतलब मुझे घेरा चाहिए था, बट मुझे लंबाई अगर कम मिलेगी तो चलेगा अगर वो इधर, लेट हिम क्रॉप दिस एंड लेट हिम टेक इट अप। कैसे काटेगा वो, खोलना पड़ेगा उसको पूरा ही, सिलाई खोलना पड़ेगा। पैच ही हट जाना है, सो वेस्टर्न येट इंडियन, इट्स लाइक ताश पार्टी रेडी, कौन बुला रहा है मुझे ताश पार्टी। आई थिंक आई मोस्ट हैप्पी अबाउट द फैक्ट कि जैसा दिमाग में सोचा था वैसा दिख रहा है ना, लाइक हम लोग इतना विंगेट किए है ना टॉप के साथ, अंदर भी वो मटेरियल, इट्स नॉट लुकिंग वन शेड लाइटर, इट्स गोइंग विद दैट फैक्ट दैट ये हमको इससे मैच करना था, मतलब ऐसा कोहेसिव
एंड सो कूल, इट्स जस्ट सच अ कूल गर्ल फिट. अ लिटिल लेटर रात के 10 बजे फटाफट में भाग रही हूँ हसन के पास कपड़ा देने के लिए. अभी मेरा शूट भी कम्प्लीट हुआ है और कल मुझे कैसे भी करके आउटफिट रेडी करना है. पूरा मार्केट बंद हो गया. मैं तुमको फोटो दिखाती हूँ, बट ये जॉइंट मत दो हजार, इसको ले लो ऊपर, इसको ही ले लो ऊपर. ये बहुत अजीब लग रहा है. और ये जो पार्ट है सामने परफेक्ट लग रहा है, फिटिंग एकदम परफेक्ट है, फिटिंग को हाथ भी नहीं लगाना. ये मेरे को नहीं चाहिए ये. और ये भी लाइन बहुत अजीब लग रही है. ये लाइन को अंदर ले लो, ये कैसे तुमने इधर लिया? लाइन तो आएगी ना, मैं नहीं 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 फनी लगेगा, ये इतना स्मूथ आ रहा है. 5 इंच काटने मतलब समझ रहे हो, बहुत लेंथ छोटा हो जाएगा. 5 इंच बोले इतना जा रहा है, बहुत फनी दिखेगा. मैं हटा देता हूँ जॉइंट, फिटिंग वैसे रहेगा. बाकी A few minutes later. पर्पल साड़ी सोफी के साथ. हाँ याद है मेरे को साड़ी. ये तो बहुत पहनी हो तुमने. पैंट बना दी तूने, मतलब ड्रेस तो बना, पैंट बना तो भी कम कपड़ा कम पड़ा. सोच माय गॉड बस बना, लेकिन टॉप देखिए कितना मस्त मैचिंग में हुआ है. ये कौन सा टॉप है? नहीं ये नया बना ही, नया कपड़ा लेके. तिरुमाला तो ऐसा दुल्हन के जैसे सज जाता है अपना बाहर. लाल मार्केट देखिए लगता है पूरी येलो बेडशीट डाले ऊपर सीलिंग पर. साक्षी बोलती है इन लोग की दिवाली मना रहे. ये टाइम कुछ अच्छा ही किया, ज्यादा ही बहुत एलिगेंट किया. The next day. The next day morning I'm going now to collect my outfit from Azhar. मैंने उसको बोला जॉइंट नहीं हटा के उधर नीचे काम का कपड़ा बचा था पैंट का, तो वो ही लगाने के लिए. बिकॉज जॉइंट हटा देगा तो लो वेस्ट होगा और लो वेस्ट अच्छा नहीं दिखेगा. इफ दिस वॉज लाइक अ लंबा कुर्ती मैंने ये पैंट के साथ बनाया होता तो वो जॉइंट चल जाता. की फिटिंग इतनी अच्छी तो मम्मी ने बोली अगर लो वेस्ट लेगी वो सैटिन का ग्रिप नहीं आएगा. एंड राइट नाउ द फिटिंग इज परफेक्ट. ये लंबी होना दैट इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम. अदरवाइज मॉम साड़ी में भी फुल आउटफिट. आई फाउंड द फोटो जहाँ मम्मी और पापा ने ये पहने थे सोफी आंटी की शादी. सुंदर फोटो है, देख कितनी मैं सुंदर लगती हूं. या आई केम टू सर्च दिस फोटो ओनली. अभी सी मम्मी साड़ी है मेड पैंट. अरे बाप रे लग रहा है. नाइस लुकिंग नो वे शी इज वेयरिंग दिस साड़ी. सोफिया आंटीज वेडिंग बढ़िया पीछे. अरे अमेजिंग. अच्छा वो बम वाली लाइन भी चली गई. गुड जॉब अजहर, कुछ भी चेंज नहीं किया है ना. और टॉप में वो लटकन काटे 10 इंच काट दिए. अच्छा ठीक है ओके थैंक यू. नाना गिव मी अ Yes, you brought? Yeah. Okay, thanks. My hairstylist has come ghar pe. Which event you are going? CeraVe. Oh, CeraVe products are coming to India? Yes. So good. In fact, I bought from Spain. Okay. My next trip is? Next trip is to your gaon. Go to Mangalore and sit. Who is this in the photo? Who? Whose photo is that? Nana and Nanu. Nana and Nanu. Yes, baby. It's your Nana. Yes, baby. वाली आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच ऑल कंप्लीट. इंस्पिरेशन मेरी मॉम के वार्डरोब से जो साड़ी निकाल के पैंट बनी है. माय फुल फैमिली वाज सरप्राइज्ड एट द फैक्ट दैट आई एक्चुअली कन्वर्टेड माय मॉम साड़ी इनटू अ पैंट. बट इट्स बिकम सो फंक्शनल. मम्मी ने जो साड़ी 20 साल पहले पहनी थी आई कैन स्टिल वेयर इट. दिस लिटरली प्रूफ ऑफ द फैक्ट कि व्हेन यू बाय गुड फैब्रिक इट एक्चुअली स्टेज वेल इन योर वार्डरोब. बिकॉज माय मॉम सच एन ओल्ड साड़ी, इवन व्हेन रीस्टिच्ड नथिंग हैज यू नो गिवन अप. ना तो कपड़ा बिसक रहा है, ना तो कोई भी जरी निकल रही है, कुछ भी नहीं. हर एक चीज जैसी थी वैसी अच्छे से फिट आ गई. और क्या फिटिंग आई है पैंट की. और जो हमको इधर जॉइंट में प्रॉब्लम हो रहा था मेरी हाइट की वजह से, इधर अजहर हैड सम एक्स्ट्रा कपड़ा नीचे का पोर्शन का, द भरियल पोर्शन का, सो ही इज जस्ट पुट दैट ओनली एट द बैक एंड एट द फ्रंट. सो नाउ इट्स लाइक अ बेल्ट पोर्शन ओवर हियर एंड इट लुक्स रियली स्मार्ट. ऐसा पूरा ही आउटफिट था वेल टाई हो गया. आई लव हाउ इट टर्न्ड आउट. इन माय हेड इट हैड अ विजुअल एंड दैट्स हाउ द विजन हैज कम टू लाइफ. तो बहुत ही कूल गर्ल आउटफिट हो गया. एंड व्हाट आई लव अबाउट दिस फिट इज हाउ फंक्शनल
material it is. It's super comfortable. I've been roaming around here and there. इसमें ना तो दुपट्टे की झंझट, ना तो बहुत ज्यादा घेरा है, ना कैन कैन है. Now, you know, you have to buy a lace or something like that. I've just kept it very simple, minimalistic and functional. And I know I can restyle this fit in a lot of ways. Like, अगर अभी मुझे events वगैरह भी हो गए तो I can wear this top with jeans or like a nice trouser pant and you know, style it differently. I am very, very happy with how my Diwali outfit turned out. खर्चा mainly मुझे सिर्फ ये top portion में हुआ है. तो I bought this कपड़ा जो net है ना, वो new collection में से था. So this was around 1695 something, but he gave it to me for 1400. और उसका मैंने एक ही मीटर लिया था. ये जो टिश्यू वाला फैब्रिक है, this became a little expensive. It was 1500 and I got it for 1200. But I had to buy 2 meters because I really wanted those jasmine वाला एकदम घेरे घेरे वाला sleeves because I like the drama on the sleeves. और bell sleeves का fashion चला गया था, तो we went for this one. And then इधर भी I put that strap over here. So the same thing. और इसकी lining सस्ती थी, 190 rupees, and that I took 2 meters the length. So overall I spent 4600 on the fabric for the top aur silai ka kul milake 1500, so roughly around 6000 is what I spent to revamp my outfit. I'm a tall person, I need more fabric aur plus jo areas mein shopping karti hu thoda premium hai, but aapko jahan pe bhi sasta kapda mila wahan se khareedo. This is only for inspiration. I hope you all enjoyed. For this video, Sara Squad shout out goes to Momita, and thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video Sara Squad shout out, you know what to do, hit subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad, and just for my next video Sara Squad shout out. I'll see you guys very soon in another video. Bye guys, love you. Mwah.